यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज़ शामिल करते हैं। शुमाली इलाका जात में क्लाउड बरस्ट और सैलाबी रेलों से तबाही, 58 अफराद जहाँ बहक। सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तूफ़ानी बारिशों में क्लाउड बरस्ट, लैंड स्लाइडिंग और सैलाबी रेलों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी है। PDMA की जानिब से जारी किए गए आदादो शुमार के मुताबिक शुमाली इलाका जात में खराब मौसम के सबब पेश आने वाले मुख्तलिफ हादसात में अब तक 58 अफराद जहाँ बहक, कई जख्मी और मुतअद्दिद अफराद लापता हैं जिनकी तलाश जारी है। बाजोड़ में 21, सवात में 4, शंगाला में 1 और बटग्राम में 10 अफराद जहाँ बहक और 4 जख्मी हुए हैं। आप सब लोगों को एक बार फिर बताते चले, सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तूफ़ानी बारिश, क्लाउड बरस्ट, लैंड स्लाइडिंग और सैलाबी रेलों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी।